ये मौसमी खांसी को दूर करने के लिए, पुरानी से पुरानी खांसी को जड़ से ख़त्म करने के लिए एक बेहतरीन घरेलू नुस्खा नोट फरमा लें। आपने किसी भी करीबी पंसार स्टोर से पुट कंडा लेना है 50 ग्राम। इसको आपने जला लेना है। जब ये जल जाए, जब ये बरियाँ हो जाए, तो इसको आपने इसके हम वज़न शहद इसके अंदर डाल लेना है। सुबह शाम आधा से आधा चम्मच आपने नीम गर्म दूध या चाय के साथ इस्तेमाल करना है। तो इंशाल्लाह 2 से 3 दिन के अंदर अंदर ही हर तरह की खांसी का जड़ से ख़ात्मा हो जाएगा।